हेलो गाइस, मूवीज के साउंड इफेक्ट कैसे रिकॉर्ड किए जाते हैं ये देखकर आपके होश उड़ने वाले हैं। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं दबाओ, जल्दी दबाओ जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटे में दबा देना। ठीक। नंबर 1 गाइस, मूवीज में जो बारिश वाले सीन होते हैं उसे देखकर आप यही सोचते होंगे कि ये रियल बारिश की आवाज होती होगी, बट एक्चुअली में ये जलते हुए पिग के मांस की आवाज होती है। नंबर 2 गाइस, फिल्मों में जो फाइट की आवाज होती है जिसमें आपको इंसानों के हड्डियों के टूटने की आवाज सुनाई देती होगी, बट एक्चुअली में ये बस अजवाइन के तोड़ने की आवाज होती है। मजा आया।